बिसम रही तो दोस्तों जैसा कि आपको ये नज़र आ रहा है कि ये पिशावर किस खानी बाज़ार की जो मशहूर कीर है कमर्शल कीर तो ये उसकी रेसिपी है इनशल ये आज हम आपको इसकी ये आसान तरीके से इसका बनाना सिखाएंगे तो ये हमारे पास पाउडर मिल था खुश दूध हमने उसमें बनाया है तो कुल्ला दूध हमारे पास नहीं था ये असल में कुल्ला दूध से बनता है जो फुल फैट अच्छा गाढ़ा सा दूध हो उसमें बनता है तो रिज़ल्ट उसका इससे और भी ज़्यादा इन अच्छा होगा तो ये देखिए बिल्कुल एक रबड़ी टेक्सचर जो होता है बिल्कुल उस तरीके से ये। बिल्कुल आसान ना कोया ना बादाम ना पिस्ता ना कुछ और तो इसको आप वैसे भी कहेंगे तो बिल्कुल एक क्रीमी टेक्सचर क्रीमी और कोए वाला इंशाल्लाह इसमें मज़ा आएगा तो बस्माल शुरू करते हैं तो ये आपको नज़र आ रहा है कि हमने बासमती राइस लिए टोटा बासमती हमने लिया है सबसे पहले हम इसको वाश करेंगे एक दो दफ़ा अच्छी तरह हम इसे वाश करेंगे ताकि जो गर्दों को बाहर धूल वगैरह जो लगी होती है या कोई पत्थर वगैरह होता है तो वो हम निकाल लें उसके बाद हमने इसमें पानी डालना है और इसे रखेंगे कम से कम एक से दो घंटे के लिए हम इसे रखेंगे तो ये तकरीबन कोई दो घंटे इसको हो चला है जो पानी उसमें था वो हमने गिरा दिया है और दोबारा इसमें हम एक गिलास हम पानी डालेंगे तो ये 100 ग्राम जो बासमती टोटा राइस है इसमें हमने एक गिलास तकरीबन 250 सौ यानी एक पाव के करीब हमने पानी डाला है और इसे हम पकाएंगे जो ये पानी इसका मुकम्मल अच्छी तरह से ड्राई हो जाए जज़ब हो जाए और ये चावल भी इसमें अच्छी तरह से पक जाए नरम हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे अच्छा तो वो उधर चावल हमारे रेडी हो गए हमने जूसर में डाला है यहाँ पे ये आपको नज़र आ रहा है कि रस जो रस खुश रस होते वो हमने लिए अदद और जो टोटल हमने आ, मिल्क हमारे पास है डेढ़ लीटर तो डेढ़ लीटर में हमने तकरीबन आधा लीटर हमने इस जग में डाला है ये राय साहब को नज़र आ रहा है कि हमने इसमें इस अच्छी तरह से ग्रैंड कर लिया और इसके बाद जो रस के ये भी इसी में हम डालेंगे और इसे भी हम इसमें इस अच्छी तरह से ग्रैंड कर लेंगे तो एक दफ़ा फिर आपको बताता चले कि टोटल हमने डेढ़ लीटर दूध लिया है तो आपने फुल फ़ैट दूध लेना है डब्बे वाला हो के खुला हो लेकिन फुल फैट आपने मिल्क लेना है और आधा लीटर हमने जग में डाला है उस जूसर में और एक लीटर हमने यहाँ पतीले में डाला है तो इस एक लीटर दूध को हमने रखा है बर्तन में चूल्हे के ऊपर हमने इसमें रख लिया जैसे थोड़ा सा ये गर्म होता है तो इसमें हमने इलाइची पाउडर एक दो चुटकी हम इसमें इलाइची पाउडर का शामिल किया है और जैसे ही पाँच मिनट में दूध थोड़ा सा गर्म होता है जो हमने मिक्सर बनाया है जो चावल रस और जो दूध का हमने मिक्सचर बनाया है हम इसमें ऐड करेंगे अच्छा ये याद रखिएगा कि हमने खीर को मुसलसल हमने धीमी से दरमिया आँच के दरमियान यानी हल्की से दरमिया आँच के दरमियान हम इसे पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम हम इसे पकाएंगे और मुसलसल हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे तेज़ आँच पे फुल फ्लेम पे नहीं पकाएंगे और चम्मच मुसलसल हम कंटिन्यू इसमें चलाते रहेंगे तो ये देखिए कि तकरीबन हमारा ये मिक्सचर इसमें अच्छी तरह से गाढ़ा हो गया है तो इस स्टेज पे तकरीबन इसको टोटल 25 मिनट तकरीबन हो गए और अब इस स्टेज पे हम इसमें शुगर ऐड करेंगे यानी चीनी शामिल करेंगे टोटल तकरीबन एक ग्राम एक ग्राम के लगभग यानी 12 टेबल स्पून के लगभग हमने इसमें चीनी का इस्तेमाल किया है और मसलसल चम्मच चलाते रहेंगे और मजीद कम अज़ कम दस या पंद्रह मिनट इस तरह मीडियम से हल्की आंच के दरमियान 10 या 15 मिनट हम इसमें मज़ीद चम्मच चलाते रहेंगे तो ये आपको नज़र आ रहा है कि माशाल्लाह से ये की जो है तकरीबन इतना ही हम गाढ़ा करेंगे मज़ीद गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ये जब ठंडा होगा तो मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा तो ये तकरीबन पैंतीस चालीस मिनट इसको पूरे हो गए फ्लेम हमने बंद कर लिया चूल्हा हमने बंद कर लिया है ये जब बुलबुल मुकम्मल उठने लगे तो समझ ले कि कर रेडी है अच्छा तो साथ ही कोई स्टील वाला या कोई शीशे का बर्तन हो तो उसमें हम ये डाल लेंगे अगर ना हो तो प्लास्टिक का भी हो लेकिन थोड़ा सा ठंडा करके प्लास्टिक के बर्तन में डालना है तो ये माशाल्लाह से किर हमारा रेडी हो गई है तीस मिनट हम इसे बाहर रखेंगे तीस मिनट के लिए हम कम से कम एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे तो ये तकरीबन डेढ़ घंटे बाद ये इसका रिज़ल्ट है अच्छा ये एक दफ़ा फिर बताता चलूँ जो छेद आपको ये नज़र आ रहा है हमारे पास दूध बहुत पतला था पाउडर वाला मिल्क था तो फुल फैट मिल्क में आप तो टेस्ट माशाल्लाह से वही होगा तरीका वही है रिज़ल्ट और भी इंशाल्लाह बेहतरीन आएगा इसका तो दो उम्मीद है कि आपको हमारी ये रेसिपी आसान रेसिपी है आपको अच्छी लगी होगी अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अप करें और साथ ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए इस रेसिपी के बारे में आपने पूछना हो या कोई और रेसिपी आपकी फरमाइश हो तो इन आप ज़रूर पूछ सकते हैं और इन हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो डिमांड है इनशा हम वो पूरी कर सके तो ये देखिए माशाल्लाह ये जो किस बाज़ार पिशा का मशहूर खीर है वो रेसिपी है इनशाला